गाइस यार ये सब कुछ जो है ना ये बस थ्योरी के लिए मतलब कि अभी हमने बस सोचा है कि ऐसा होगा ऐसे ऐसे उड़ेगी, लेकिन आपको पता है रियलिटी और प्रैक्टिकल अलग होता है। तो यार दुआ करना कि हमारी जो पतंगे हैं वो पहली ही बारी के अंदर ऊपर आसमान में उड़ जाए। तो यार मैंने सोचा कि 100 पतंगे उड़ाएंगे, लेकिन आप देख सकते हैं कि आधी पतंगों में ही जो ये जो ग्राउंड है ये पूरा कवर हो चुका है, और अगर इससे ज्यादा हमने इनको अभी फैलाया तो हमें इन्हें उड़ाने के लिए जगह नहीं मिलेगी। तो चलो पहले जो है सिर्फ इन पतंगों को उड़ा के देख लेते हैं, और फिर जब ये आसमान की ऊंचाई में चली जाएगी फिर इन सभी को उड़ाएंगे। राइट गाइस, तो चलो इस धागे को यहाँ से काटते हैं और इन्हीं को पहली बारी के अंदर उड़ा के देखते हैं। फिर आप देख सकते हैं कि अभी तो आधी पतंगे बाकी है और आधी पतंगों से जो पूरा ग्राउंड है वो भर चुका है। आपको बताया कि खींच देने के लिए अपने को स्पेस की जरूरत पड़ती है। पकड़ के ऑलराइट गाइस, चलो उड़ाते हैं। 1 2 3 उड़ा।